ठीक है बच्चों, ये हमारा ट्रोला आ चुका है। ये हमारी जेसीबी, ट्रैक्टर, ये हमारा लोडर, ये हमारी बस आ चुकी है रेड कलर की। देखिए बच्चों, ये हमारी गुड़िया साइकिल, एलिफेंट, ये हमारा बाबू, ये हमारा एलिफेंट गाड़ी। देखिए बच्चों कितने प्यारे लग रहे हैं, वाह वेरी नाइस। ये हमारा ट्रोला है, इस ट्रोले के अंदर लोड करते हैं। देखिए बच्चों कितने प्यारे लग रहे हैं, वाह वेरी नाइस। अब बच्चों ये हमारा ट्रोला आ चुका है, इसके अंदर देखो बच्चों ये गाड़ियों को लोड करेंगे। देखिए बच्चों ये हमारी ब्लू और ब्लैक कलर के अंदर गाड़ी है। देखो बच्चों इसको लोड कर दिया है इस ट्रोले के अंदर। ये हमारा स्कूटर है, इसको भी इसको अंदर लोड करेंगे ट्रोले के अंदर। देखो बच्चों ये रेड और व्हाइट कलर का है। देखिए बच्चों कितना प्यारा लग रहा है, वाह वेरी नाइस। बच्चों इनको दूसरे स्थान पर लेकर चलेंगे। ये हमारा तरबूज, इसको भी इसके ट्रोले के अंदर लोड कर दिया है। देखो बच्चों कितना प्यारा लग रहा है, वाह वेरी नाइस। ये हमारा पैरोट है। देखिए बच्चों कितना प्यारा लग रहा है, इसको भी इसके ट्रॉली के अंदर लोड कर रहे हैं। देखिए बच्चों वाह बच्चों, तब तक इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए, वाह वेरी नाइस। अब बच्चों इसको लोड कर दिया, अभी इसको दूसरे स्थान पर लेकर चलते हैं। टी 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 टी। अब बच्चों ये हमारी पिंक कलर की कार है, इसको भी इस ट्रॉली के अंदर लोड कर देते हैं। देखो बच्चों कितनी प्यारी लग रही है, छोटी सी, वाह वेरी नाइस। देखो बच्चों इसके अंदर लोड कर दिया है। ये हमारी ग्रीन कार है, ग्रीन और ब्लैक कलर की स्प्लेंडर कार। देखो बच्चों कितनी प्यारी लग रही है, वाह वेरी नाइस। बच्चों इसको इसके अंदर लोड कर दिया ट्रॉली के अंदर। बच्चों इनको दूसरे स्थान पर लेकर चलते हैं। देखिए बच्चों कितनी प्यारी लग रही है, वाह वेरी नाइस। टे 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 टे। अब बच्चों इनको नीचे उतारेंगे, अनलोडिंग करेंगे। देखिए बच्चों कितने प्यारे लग रहे हैं, वाह वेरी नाइस। ये हमारी कार, देखिए बच्चों इसको बस के पास में उतार देते हैं। देखो बच्चों कितनी प्यारी लगी है, वाह वेरी नाइस। ये हमारी पिंक कलर की आ चुकी है। देखो बच्चों इसको भी यहाँ उतार देते हैं। देखो बच्चों कितनी प्यारी लग रही है, वाह। ये हमारा पैरोट, देखिए बच्चों कितना प्यारा लग रहा है, वाह वेरी नाइस। इसको बच्चों पेड़ के पास में उतार दे। अरे ये क्या गिर चुका है, इसको फिर से खड़ा कर दिया हमने। देखो बच्चों पेड़ के पास में बैठा दिया है। ये हमारा तरबूज आ चुका है। देखो बच्चों इसको तरबूज को यहाँ उतार देते हैं गुड़िया के पास में। देखो बच्चों कितना प्यारा लग रहा है, वाह वेरी नाइस। अगले हमारा देखो बच्चों स्कूटर आ चुका है, इसको स्कूटर को नीचे अनलोडिंग करते हैं। देखो बच्चों कितना प्यारा लग रहा है, वाह। अब बच्चों इसको जेसीबी के पास में खड़ा कर दिया है। देखो बच्चों कितना प्यारा लग रहा है। ये हमारा ब्लू और रेड कलर के अंदर है। देखो बच्चों कार, इसको यहाँ गुड़िया के पास में उतार देते हैं। देखो बच्चों वाह। ये हमारी पानी की बोतल, वाह। अब बच्चों इस ट्रॉली को साइड में पार्किंग में खड़ा कर दिया हमने। अगला हमारा छोटा वाला ट्रोला आ चुका है। देखो बच्चों कितना प्यारा लग रहा है, वाह वेरी नाइस। अब बच्चों इसके अंदर मगरमच्छ को लोड कर देते हैं। देखो बच्चों कितना प्यारा लग रहा है। ये हमारा बिल्ली का बच्चा है, इसको लोड करते हैं बच्चों। ये येलो कलर का है। देखो बच्चों कितना प्यारा लग रहा है, वाह वेरी नाइस। बच्चों इसको लोड कर दिया है। अगला हमारा देखिए बच्चों ये स्पाइडरमैन है, व्हाइट और ब्लैक कलर के अंदर। देखो बच्चों इसको भी इस ट्रॉली के अंदर लोड कर देते हैं। इसको दूसरे स्थान पर लेकर चलेंगे। देखिए बच्चों वाह वेरी नाइस। ये हमारा कैमल ऊंट, इसको भी लोड कर लेते हैं इस ट्रॉली के अंदर। देखो बच्चों वाह कितना प्यारा लग रहा है, वेरी नाइस। अब बच्चों इनको दूसरे स्थान पर लेकर चल रहे हैं। टे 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 टे। अब बच्चों इनको यहाँ पर नीचे उतार देते हैं। देखिए बच्चों ये हमारा ऊँट, इसको घास के पास में छोड़ देते हैं। देखिए बच्चों ये हमारा घास खा रहा है ऊँट। देखिए बच्चों कितना प्यारा लग रहा है, वाह वेरी नाइस। ये हमारा स्पाइडरमैन, देखिए बच्चों कितना प्यारा लग रहा है। इसको झूले के पास में खड़ा कर देते हैं बच्चों। देखिए बच्चों कितना प्यारा लग रहा है, वाह वेरी नाइस। ये हमारा बिल्ली का बच्चा है, इसको यहाँ पर टेम्पो के पास में बैठा देते हैं। देखो बच्चों कितना प्यारा लग रहा है, वाह। इस ट्रॉली को आगे पार्किंग में खड़ा कर देते हैं बच्चों। देखिए बच्चों कितना प्यारा लग रहा है, वाह।